नमस्ते। किसी भी टेरेस बालकनी या गार्डन का सबसे ज्यादा काम में आने वाला फूल है गेंदा, मेरीगोल्ड। गेंदा अपनी ओर लेडी बग या लेडी बर्ड को आकर्षित करता है, जो कि हानिकारक एफिड्स जैसे कीट पतंगों को खाती है। गेंदा जहां भी लगाया है, मिट्टी सूखनी नहीं चाहिए, पर पानी भी खड़ा ना रहे। पुराने फूल कैंची या प्रूनर की मदद से काट दें और केले के छिलके का लिक्विड फर्टिलाइजर या घर में बनी हुई कंपोस्ट डालें। गर्मियों की तेज धूप से बचाएं। गेंदे लगाएं और ज्यादा फल सब्जियां पाएं।